हेलो दोस्तों, कैसे लोग गई आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देखिए समझ कहूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का P3 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का P3 5G लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक के दौरान यहाँ पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन व्यक्ति लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल आपका रीजन कुछ हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में आवाज़ कम हो चुकी है, या किसी भाई का सवाल है कि हमने मोबाइल को अपडेट किया, स्पीकर की साउंड चली गई है, कम हो गई है। किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में से पानी कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल हो सकता है स्पीकर में धूल मिट्टी हो गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। स्पीकर रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस छोटा सा वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स कर रहा हूँ। तो सिंपली मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। चलिए गई से मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग के अंदर। देखो सेटिंग के अंदर आने के बाद आपको अपडेट वाले सेक्शन में, जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया हमारा स्पीकर आवाज़ कम हो गई है, आ नहीं रही है। तो गाइस यहाँ पर बोलना चाहूँगा Realme की डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ हम बग आया था, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू दिखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में साउंड नहीं आ रहा है या कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। ये सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन यहाँ पर आपको जाना सिस्टम एंड अपडेट ऑप्शन में। जैसे जाओगे यहाँ पर सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसेबिलिटी पे आओगे यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे ऊपर की साइड, जनरल, विजन, हियरिंग, इंटरेक्शन। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हियरिंग वाले ऑप्शन पे। जैसे आप हियरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग। ये आपको चेक करना लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है, क्या डिफॉल्ट पे बीचों बीच में लगा हुआ है। अगर लेफ्ट या राइट है तो हमेशा ध्यान रखना इसे आपको बीचों बीच में लगा देना है। ऑटोमेटिकली प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अब बाई चांस किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है बीचों बीच में, तो आपको एक बार राइट या लेफ्ट करके दोबारा से इसे बीच बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड है ऑटोमेटिक रुक जाता है, तो आपको एक बार इसे हिला देना है और बीच बीच में लगा देना है, अपडेट हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन यहाँ पर आपको आना है बैक। जैसे बैक आओगे अब आपको करना क्या है, स्पीकर में धूल मिट्टी पानी वगैरह भर जाएगा, मोबाइल पानी में घुस चुका था, धूल मिट्टी वही जिसके वजह साउंड कम आ रहा है। तो देन आपको जाना किसी एक ब्राउजर पर, गूगल पर, ठीक है। यहाँ पर आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे कि यहाँ पर क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही आएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। देन जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा, जो कि देख सकते हो यहाँ पर ऊपर करके ये देख सकते हो बटन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, यहाँ पर आपको ऐड वगैरह भी दिखाई दे सकते हैं क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, तो आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है। तो देखो ऐड आ रहे हैं बट ऐड पर ध्यान नहीं देना। आपको ये बटन सा दिखाई दे रहा है, जो बॉटल से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भर गया हो स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो गाइस यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मुझे नहीं आया, मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। बाई चांस नहीं आया होगा तो आपको इस ट्रिक को फॉलो करना है, इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी वगैरह सबको निकाल कर फेंक देगा। एक चीज़ बोलूँ, इसी पर आप क्लिक करोगे ये ऑन होगा, इसी पर क्लिक करोगे ऑफ होगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखें और इसे आप 2-3 बार चला देना 20-20 सेकंड तक, आपका स्पीकर पूरी तरह से साफ हो जाएगा। देन आपको आना है बैक। तो गाइस यहाँ पर ये थी कुछ सेटिंग, इसे आपको फॉलो करना, आपका स्पीकर प्रॉपर 100% फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।